हरे कृष्णा। हरि बोल। आज हम खड़े हैं टुंडी वन संपदा के पास और एक वन संपदा जो है जो अभी सर्द के मौसम में बहुत ही लाभकारी और गुणकारी है। आज हम लोग बात कर रहे हैं बाशक पत्ता का। बाशक पत्ता ये जो है इस तरह दिखता है, लंबा, आपको दिख रहा होगा। ये इसका 2-3 पत्ता का पानी में उबाल कर काढ़ा बनाने से किसी भी तरह का खांसी हो, किसी भी तरह का खांसी हो, वो ठीक हो सकता है। धन्यवाद। हरे कृष्णा।